बच्चों में खांसी के लिए डॉक्टर की सलाह कब लें? अगर बच्चे में खांसी 2 हफ्तों से ज्यादा चल रही है, खांसी के साथ साथ सांस लेने में भी तकलीफ है, तेज बुखार के साथ खांसी हो रही है, या फिर खांसी के साथ खून या बलगम के साथ खून दिखाई दे, तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। साथ ही डेक्स्ट्रोमेथोर्फन या फिर कोई भी कफ सिरप, किसी भी कंटेंट वाली कफ सिरप बिना डॉक्टर की सलाह के न तो खुद लें और न ही अपने बच्चों को दें। तो याद रखिए दोस्तों, हर खांसी के लिए दवा जरूरी नहीं है। सही डायग्नोसिस, पेशेंस और घर की सिंपल देखभाल ही बच्चों के लिए सबसे अच्छा इलाज साबित हो सकता है।